देखने को मिलेगा। ये देखिए बच्चा आ गया। ओह वेरी गुड। ये है दोस्त टिकट, ठीक है। बहुत मजा आ रहा है, एकदम मजा आ रहा है। ओहो आपका ये कविता जी लगी हुई है झूला जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। आज वट वृक्ष का पूजा है तो कितने सारे लोग यहाँ जुटे हुए हैं देखिए। और लोग सब भी ना चुरुआ से पानी पी रहे, चुरुआ से इसमें फूल भी आया हुआ है। आपको फूल देखने को मिलेगा। ये देखिए ये है दोस्तों वो वाटरफॉल जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। हेलो दोस्तों, हम लोग आ गए सीतामढ़ी पार्क आपको सरप्राइज देने के लिए। तो आज के ब्लॉग में मैं आपको सीतामढ़ी का जो नया पार्क बना है उसका टूर देने वाले हैं दोस्तों। तो मैं हूँ गौतम, हमारे साथ है मैं हूँ कविता। ये आपको दिख रहा है सीता कुंज पार्क। सीतामढ़ी में नया पार्क बनाया गया है और इधर आपको दिख रहा होगा टिकट काउंटर। अब इसमें एंट्री लेने के लिए दोस्त आपको टिकट लेना पड़ता है, 10 रुपये का पर पर्सन टिकट लगता है दोस्तों, ठीक है। अभी हम लोग दोस्त वॉक कर रहे हैं, जो नया सड़क बना आपको दिख रहा होगा हमारे पीछे पीछे नीचे है ना, पीछे नीचे। तो आइए दोस्तों आज के इस ब्लॉग में आपको इस पूरे पार्क का टूर देते हैं दोस्त। इस पार्क में जो भी हाईलाइटेड एरिया है, जो भी नया चीज बनाया गया है, दिखाया गया है, दर्शाया गया है, वो सब आपको बताते हैं एक एक करके दोस्तों। और साथ में थोड़ा हम दोनों का नोक झोंक भी रहेगा, तो बने रहिए। अगर आप इन सारी चीजों का आनंद लेना चाहते हैं तो इस ब्लॉग के साथ बने रहिए, ठीक है दोस्तों। शुरू करेंगे बचपन की यादों से। अब क्या है बचपन की यादें, इसमें क्या है बचपन की यादें वाली बात, आइए आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, बचपन की यादें मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ से शुरू कर रहा हूँ। इस ब्लॉक का जो हाईलाइटेड एरिया है उसमें से एक एरिया ये है ना, जिसका इस्तेमाल हम लोग सब लोग किसी न किसी रूप में जरूर किए हैं। ये है दोस्त हमारे पीछे आपको दिख रहा है चिल्ड्रन पार्क, ठीक है। ये जो नया पार्क बनाया गया सीतामढ़ी में, उसमें एक एरिया बनाया गया चिल्ड्रन पार्क वाला। तो आइए इस चिल्ड्रन पार्क के अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या लगा हुआ है, बच्चे कैसे मजा कर रहे हैं और क्या हम लोग भी इसमें आकर के आनंद ले सकते हैं बच्चों के साथ। तो आइए देखते हैं। अभी मैं जाऊंगा दोस्त चिल्ड्रन पार्क में, वो आपको इंटरेस्ट दिख रहा था। अभी हम चल रहे हैं, देखिए हमारे पीछे ये चल रही है और उसके पीछे आपको दिख रहा होगा एक सफाई कर्मी जो है भैया, वो यहाँ साफ सफाई में भी लगे हुए हैं, ठीक है। ये मैं कर गया एंट्री दोस्त चिल्ड्रन पार्क। अभी हमारे पीछे आपको दिख रहा है क्या, देखिए यहाँ पे एक क्या लगा हुआ, बच्चों को स्लाइड करने वाला एक स्लाइडिंग झूला लगा हुआ है। एक बच्चा उस पर चढ़ा भी हुआ है, देख सकते हैं आप, ठीक है दोस्तों। ये देखिए बच्चा आ गया। ओह वेरी गुड। चलो एक बार तुम भी आ जाओ भाई। हाँ डर लगता है, कुछ नहीं होगा, आ जाओ भाई, आ जाओ चलो आ जाओ, तुम आ जाओ भाई। देखो ये लड़का कितना एकदम भाई, यस और आगे आ गया, ये आ गया। एक तो ये झूला है दोस्त यहाँ लगा हुआ है बच्चों के लिए। इधर स्लाइडिंग वाला एक और भी लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे ऐसे टिकट काउंटर इसके लिए स्पेशल बना हुआ है। चिल्ड्रन पार्क में आने का एक स्पेशल काउंटर बना हुआ है, लेकिन अभी उसमें टिकट लग नहीं रहा है, अभी वो फ्री है। केवल अभी मेन गेट पे आपको टिकट लगता है, ठीक है, 10 रुपया ही लगता है और मात्र 10 रुपया टिकट है पर पर्सन। तो आप आइए और एंजॉय कीजिए। हम लोगों ने अभी टिकट लिया है, ये है दोस्त टिकट, ठीक है। ये आपको टिकट दिख रहा होगा, आप 10 रुपए में टिकट कटाइए, दिन भर यहाँ गुजार सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, हफ्ता में एक दिन बंद रहता है, सोमवार को दिन बंद रहता है। और ये है कहाँ, इसका लिंक आपको गूगल मैप का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के। और इस साइड भी बच्चों के लिए कुछ बनाया, गाड़ी दिखाइए, थोड़ा सिस्टमैटिक तरीके से दिखाइए। और देखो दोस्त क्या क्या झूला यहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ देखिए बच्चे लोग यहाँ मजा ले रहे हैं, बच्चे के लोग नहीं, सियान लोग ले रहे हैं बच्चे के झूले पे। ये बच्चे लोग हैं और ये सब झूला आपको नजर आ रहा होगा, देखिए हमारे पीछे है ना दोस्तों, ये सब आपको दिख रहा है। बच्चे कितना मजे से इस पे झूल रहे हैं, घूम रहे हैं, खेल रहे हैं। और देखिए और क्या क्या है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये मेरे पीछे। हाँ जी तुम बताओ ना क्या क्या दिख रहा है। बच्चा का झूला है, स्लाइडिंग है दोस्त। गर्मी इतना ज्यादा है कि लग गया बहुत तेज प्यास। अभी पानी देखते हैं कहाँ मिल रहा है, वहाँ पर है ना पीने का पानी, पीने का पानी पी करके थोड़ा आते हैं, फिर आपको
ये एरिया और तो हो भी गया दिखाते हैं। ये आपका चिल्ड्रन पार्क है पूरा दोस्तों, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे बाउंड्री किया गया हुआ है कि देखिए आरओ चालू है कि नहीं चालू है। तो यहाँ पे पेयजल है, दिख रहा होगा मेरे पीछे आपको, और इसके पीछे आरओ लगा हुआ है, मैं वो भी आपको दिखा देता चालू हूँ। है, इस साइड से पानी गिर रहा है। ये देखिए, ये इसके पीछे ये आरओ का मशीन लगा हुआ है दोस्तों, ठीक है। अभी इतना ही पानी आ रहा है, लग रहा है खत्म हो गया होगा, भर के लगाया था और लोग सब भी ना चुरुआ से पानी पी रहे, चुरुआ से। आप लोग कैसे पिए पानी कभी? जल का महत्व समझ में आ रहा है दोस्तों, जल का महत्व। ये मैंने दोस्त पानी ये लोग का चुरुआ में, और अब रखे मुंह में। अब गया पे कुछ राहत मिला है दोस्तों, बाकी पानी बहुत थोड़ा थोड़ा आ रहा है, पता नहीं क्यों। तो दोस्तों जैसे ही इस पार्क में आप एंट्री करोगे, ये है एंट्रेंस गेट, इसके बाहर वो टिकट घर है। ये कुछ बोल नहीं रही है ऐसे। तो पार्क के राइट साइड में अभी आइए हम लोग चलते हैं और देखते हैं पार्क के राइट साइड में क्या है। पूरे पार्क के राइट साइड का टूर में देता हूँ। अभी मैं राइट साइड ले रहा हूँ दोस्तों। इस पार्क में जैसे आप एंट्री करेंगे तो इसके राइट साइड में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा वो सब। इससे पहले मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ दोस्तों, पार्क के जो मेन एंट्रेंस अभी मैंने दिखाया, उसके ठीक सामने यहाँ देखिए एक वाटरफॉल लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों। एक वाटरफॉल लगा हुआ है, ये है दोस्तों वो वाटरफॉल जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। चलता है, ठीक है। कभी कभी चलता है। फिलहाल इसको भी बंद किया गया दोस्तों। अब चलिए पार्क के राइट साइड में क्या क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब आप राइट की तरफ आपको लेके चलते हैं। पार्क के राइट वाले एरिया में मेन एंट्रेंस है, ठीक है, और सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, ये दीवार पे आप देख रहे हैं पौधा जो है कितना दूर में दीवार पर ये लगाया गया है। गार्डन वर्टिकल गार्डन है, मतलब ऐसे परपेंडिकुलरली दीवार पे पौधा डांस कर रहा है ना। हाँ। ये देखिए दोस्तों, कहाँ दिख रहा है डांस कर रहा है? देखिए यहाँ सर्कुलर शेप में यहाँ बैठने का व्यवस्था किया गया है, जो काफी देखने में बहुत मजेदार लग रहा है। बना हुआ सीमेंट का है, लेकिन लकड़ी का जो ऐसा देखने में लगता है कि लकड़ी का बना हुआ है। इस तरीके से इसको बनाया गया है। यहाँ देखिए क्या क्या किया गया है, जाइए जरा देखते हैं। कुछ मजेदार सा चीज है इधर। ये क्या है? मैं थक गई। कैक्टस गार्डन, इधर कैक्टस गार्डन बनाया गया दोस्तों। ये देखिए, ये सब नया चीज है। यहाँ पे आपको नया चीज कैक्टस गार्डन देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे कैक्टस का पेड़ लगाया गया है, और कैक्टस दोस्त सैंडी सॉइल में होता है, बलुआही मिट्टी में होता है। तो देखो यहाँ पे बालू रखा गया है और उसमें कैक्टस का जो प्लांट है वो लगाया गया है। कितना मजेदार है। इसमें फूल भी आया हुआ है। हाँ, आपको फूल देखने को मिलेगा, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। और क्या कई सारे यहाँ लगाया है, 1 2 3 4 5 कैक्टस गार्डन छोटा सा लगाया गया इधर। हिल रहा है तो सॉफ्ट लग रहा है। ठीक है दोस्तों, आइए आपको और भी पार्क के शानदार शानदार चीज दिखाते हैं। कैक्टस गार्डन के बाद अब आइए देखते हैं जिम वाला एरिया, ठीक है। ये सब आपको मेन एंट्रेंस के राइट साइड में जब आप एंट्री करोगे तो राइट साइड में ये सब देखने को आपको मिलेगा, जो फिलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब दोस्त एक झूला पे बैठ गए हैं, देखिए झूल रहे हैं थोड़ा सा, और ये हमको झुला रही है। बहुत मजा आ रहा है दोस्तों। ओहो हो, कितना सोड़ा तुझे रब ने बनाया। झूला को बनाया, किसको बनाया पता नहीं। आ रहा है दोस्तों, बहुत मजा आ रहा है, एकदम मजा आ रहा है। ओहो, ठंडी ठंडी हवा चली, ठंडा ठंडा हवा भी लग रहा है। ये अकेले वाला है, एक आदमी वाला। मजा भी आ रहा है। देखिए इधर झूला झूल रही है, और इधर लोग, बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे झूला का आनंद ले रहे हैं। कुछ लोग बैठ करके इसके झूला झूल रहे हैं, साथ में मोबाइल चला रहे हैं, ठीक है, आनंद ले रहे हैं, आनंद में डूबे हुए हैं ये, ठीक है दोस्तों। और इधर आपका ये कविता जी लगी हुई है झूला में। नहीं झुला रहा अकेले। यहाँ पे बहुत सारा इक्विपमेंट्स लगा हुआ है। हमारे पीछे आपको देखिए क्या क्या दिख रहा है, ये सब इतने सारे यहाँ पे इक्विपमेंट्स लगाया गया है जिम का। लोग आकर के यहाँ एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है। बच्चे लोग इस पे मजा लेते हैं झूला समझ करके, ठीक है दोस्तों। आंटी जी यही करते हैं क्या? आप लोग भी आइए और झूला झूलिए, झूला का आनंद लीजिए, एक्सरसाइज कीजिए। यहाँ पर आकर के आप
जिम कर सकते हो, एक्सरसाइज कर सकते हो। नज़र जा रहा है दोस्तों वहाँ तक बहुत सारा आपको गैजेट्स दिख रहा है, जिम का सामान दिख रहा है, जहाँ पे आकर के आप एक्सरसाइज कर सकते हो। हमको भी अच्छा लगता है प्लांट लगाना, और मेरा अपना घर बनेगा तो लगाऊंगी अच्छे से। अपना सपना मनी मनी। ये देखिए शुरू हो गया हमारे पीछे, आपको दिख रहा होगा दोस्तों, ये सब देखिए, अरे सिंघार का पौधा है। यूज क्या है इसका? एंटीऑक्सीडेंट होता है। हाँ, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग, सूजन रोधक, दर्द को में आराम देता है ये दोस्तों। इसे सर्दी खांसी होता है ना, तो इसे बोलता है पीने के लिए, काढ़ा बनाकर इसका पिया जाता है। हरसिंघार, हरसिंघार का पत्ता का। और देखिए हमारे पीछे और क्या क्या आपको दिख रहा है। यहाँ देखिए, यहाँ पे एक और दिख रहा होगा आपको, अर्जुन, है ना, बहुत आयुर्वेदिक इसका यूज होता है। इस तरीके से और भी बहुत सारे लगे हुए हैं। आप आइए और एक एक करके देखिए सबको, और नॉलेज भी लीजिए, मजे भी कीजिए, ठीक है। इधर दोस्त दिख रहा आपको चिल्ड्रन पार्क, जो मैंने आपको पहले दिखाया। चिल्ड्रन पार्क के ठीक अपोजिट में ये कोई स्पोर्ट्स या क्या है, मुझे समझ नहीं आता दोस्तों। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये क्या है। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये चिल्ड्रन पार्क के ठीक अपोजिट में ये आपको देखने को मिलता है, बैठने वाला, कुछ खेलने वाला, पता नहीं क्या है, मुझे समझ नहीं आता है। आप लोग बताइए कमेंट करके कि ये है क्या। और इधर देखिए कुछ लेडीज लोग पूजा करने जा रही है बट वृक्ष का, वो भी आइए मैं आपको आगे दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आइए ये है क्या, इसको मैं आपको और करीब से दिखाता हूँ कि क्या है ये, ठीक है। ऐसे यहाँ लिखा हुआ है, तो आइए मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि क्या लिखा हुआ है। इस तरफ जिसकी मैं बात कर रहा हूँ ये इधर है, मेडिटेशन जोन, ओपन एरिया, सीट आउट। अच्छा, ये मेडिटेशन जोन बना हुआ है दोस्तों, ठीक है। लोग बैठ करके यहाँ पे मेडिटेट करेंगे। और इस तरफ आपको बैडमिंटन कोर्ट देखने को मिलता है, 2 बैडमिंटन कोर्ट बनाया गया है, ये जिसके बारे में आपको दिखाता हूँ। ये दोस्त वो मेडिटेशन जोन है, लोग यहाँ आकर के मेडिटेट कर। तो आइए आपको मैं तालाब दिखाता हूँ, बनाया गया, देखिए वहाँ पे इसको पानी भरने का प्रॉपर व्यवस्था किया गया है। और इधर यहाँ पे देखिए सीढ़ी बनाया गया है, कितना मस्त है। और वहाँ बैठ कर के आप इन सारे नज़ारा का, सारी चीज़ों को एंजॉय कर सकते हो। बैठने के लिए शेड प्रॉपर बनाया गया है, काफ़ी मज़ेदार डिजाइन में बनाया गया है। इसमें नहा भी सकते हैं, इसमें नहा सकते हैं, स्नान नहाने का अलाउड होगा ही। हाँ। सीढ़ी बनाएगा तो मे बी यस, तो हम नहाएंगे। हमको तैरने भी आता है, आपको आता है? और आपको ये दोस्तों दिखाते हैं, इधर इसी तालाब के बगल में कोने पे एक वट वृक्ष है, बहुत पुराना वट वृक्ष है। यहाँ एक हनुमान जी का मंदिर है उधर, क्या? हाँ, हनुमान एक हनुमान जी का मंदिर है उधर। और आज वट वृक्ष का पूजा है, तो कितने सारे लोग यहाँ जुटे हुए हैं, देखिए सब वट वृक्ष के पूजा में लगे हुए हैं, मन्नत मांग रहे हैं सुखी शांति के लिए, अपने परिवार के सुख शांति के लिए, पति के लिए। पति के लिए? हाँ, पति के लिए। जब पति के लिए मांगा जाता है, ऐसा इन्होंने बताया, मुझे तो ये जानकारी थी नहीं। इधर देखिए कितने सारे लोग आ रहे हैं दोस्तों, हमारे पीछे आपको दिख रहा होगा कितने सारे लोग, जो महिलाएं हैं वो आ रही हैं पूजा करने के लिए, ठीक है। और यहाँ देखिए ऐसा लग रहा है कि मेला लगा हुआ है। एक दिखाई वो देखिए, पंखा हो रहा है, पति को पत्नी। हाँ, गर्मी काफी है, तो ये सब यहाँ देखने को मिल रहा है। ईद होता है। अब आइए आपको शेड दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ जो शेड बनाया गया है बैठने के लिए प्रॉपर, ठीक है, वो आपको दिखाते हैं। इससे उठा नहीं जा रहा है फिलहाल दोस्तों, खा खा करके मोटी हो गई है। बैठ करके आप इस तालाब का नज़ारा ले सकते हैं। तालाब के चारों तरफ देखिए, हमारे पीछे का सीनरी देखिए दोस्तों, इतना मज़ेदार है, ठीक है। अब हम आ गए हैं शेड के अंदर, ठीक है दोस्तों। ये शेड है, यहाँ पे आप ठंडा सकते हो, बैठने का भी व्यवस्था किया गया प्रॉपर दोस्तों। ये देखिए हम लोग थक गए हैं चलते चलते, काफी लंबा पार्क है दोस्त, तो थोड़ा बैठ करके आराम कर लेते हैं, बतियाते हैं। इसे तो कुछ उम्मीद रखिए मत दोस्तों, ये कुछ बताएगी आपको, ऐसे टाइम पास है ये। अब भी चल रहा है ऐसे टाइम पास है ये, अब भी चल रहा है, चल रहा है। लेकिन दोस्तों कैसे गुस्सा कर रही है। जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ।
जी चाहे जब हमको आवाज दो, हम थे वहीं, हम हैं जहां, अपनी यही दोनों जहां, इसके सिवा जाना कहां। हम हैं, ये हैं, आप हमारी दुनिया हो। आप हमें सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, और जितना ज़्यादा आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और कमेंट करके बताइए कि और आप क्या चाहते हैं देखना। ठीक है, इस वीडियो में क्या क्या आपको प्रॉब्लम लग रहा है वो सब आप बताइएगा दोस्तों, तभी मैं इसको और ज़्यादा बेटर इम्प्रूव कर पाऊँगा। आपका फीडबैक, आपका प्यार, ये सब हमारे लिए दवा का काम करता है दोस्तों। दुलार सपोर्ट, दुलार सपोर्ट और इनका प्यार मेरे लिए सब। फटकार, ऐसे ठुमकाना, झुमकाना दिलाना। अब तो कभी गिफ्ट देते नहीं है, अच्छा लग रहा है देखो। छीन लिए, एक टोपी दिए वो भी छीन लिए। तो आइए दोस्तों, आपको और भी कुछ मजेदार चीज आपको दिखाते हैं पार्क का। इस पार्क का सबसे हाईलाइटेड एरिया, सबसे खूबसूरत चीज मुझे यही लगा। ठीक है दोस्तों, आप देख करके बताइए कि ये क्या है। हमारे पीछे अभी आपको क्या दिख रहा है, ये देखिए। ये जो है, ये प्रतिमा जो है एक कीमती प्रतिमा है। ठीक है, और इसको कितने अच्छे तरीके से डेकोरेट किया गया है, बनाया गया दोस्तों। ये तालाब के ठीक अपोजिट में आपको देखने को मिलेगा। पता है, ये लक्ष्मी जी लग रही है, फूल ली हुई है, देख रहे हैं आप लोग। और इसके दोनों तरफ जो है दोस्तों गार्डन वाला एरिया है ना। उस तरफ आपको बर्ड वृक्ष दिख रहा होगा जिसका पूजा चल रहा है, इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बात किया दोस्त। और गार्डन बहुत ही सुंदर लगाया गया दोस्तों, जिसको देख करके हमारा दिल भी गार्डन गार्डन हो गया है। ठीक है, और आई होप आपका भी दिल गार्डन गार्डन हो रहा होगा। तो ये जो प्रतिमा है, इसके दोनों तरफ देखिए दोस्तों, इस तरीके से गार्डनिंग किया गया है, जो बहुत ही खूबसूरत और शानदार है। ठीक है, वहां देखिए छोटा सा आपको झोपड़ी जैसा दिखाई दे रहा है, वहां पे एक लोग ठंडा रहे हैं बैठ करके। ठीक है, और बहुत ही मजेदार है। आइए चलते चलते कुछ और बातें करते हैं और ब्लॉग को यहीं पे करते हैं खत्म। यहाँ देखिए हमारे पीछे क्या कितना नेचुरल मस्त चीज बनाया गया। देखिए पेड़ है, इसको काट करके ऊपर से एक छोटा सा छप्पर डाल दिया गया है, नेचुरल वाला। आइए थोड़ा बैठ करके इसका आनंद लेते हैं। क्या ही शानदार चीज है दोस्त, ओ माय। और ये नेचुरल खरपतवार जो है दोस्त, गर्मी में भी गर्म नहीं होता है, एकदम ठंडा फील देता है। प्रीतम फैमिली ब्लॉग के लोगों से आप क्या कहना चाह रहे हैं? चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, और जितना हो सके शेयर करिए। और इस पार्क का व्यू आपको कैसा लगा है कमेंट में आप जरूर बताइएगा दोस्त, जरूर बताइएगा दोस्त। तो इसी वादे के साथ आपको छोड़े जा रहा हूँ कि आप हमें सपोर्ट करेंगे और हम आपके लिए और भी नए नए वीडियो लेकर के आते रहेंगे और सुख दुख में गले लगाते रहेंगे, अपना चश्मा सरियाते रहेंगे।